खांसी और जुकाम के 10 घरेलू इलाज। खांसी और जुकाम के घरेलू इलाज बेहद प्रभावी हो सकते हैं क्योंकि ये प्राकृतिक और सुरक्षित हैं। यहाँ कुछ आसान और कारगर उपाय दिए गए हैं। नंबर 1, अदरक और शहद का सेवन करें। कैसे बनाएं? अदरक का रस निकालें और इसमें 1 चम्मच शहद मिलाएं। फायदा: यह खांसी को शांत करता है और गले की खराश में राहत देता है। नंबर 2, हल्दी वाला दूध, गोल्डन मिल्क। कैसे बनाएं? 1 गिलास गर्म दूध में आधा चम्मच हल्दी मिलाएं। फायदा: यह सर्दी जुकाम को ठीक करता है और इम्यूनिटी को मजबूत करता है। नंबर 3, तुलसी और अदरक का काढ़ा। कैसे बनाएं? पानी में तुलसी के पत्ते, अदरक और काली मिर्च डालकर उबालें। स्वाद के लिए शहद मिलाएं। फायदा: यह सर्दी और गले की सूजन को दूर करता है। नंबर 4, भाप लें, स्टीम इनहेलेशन। कैसे करें? गर्म पानी में नीलगिरी तेल, यूकलिप्टस ऑयल या पुदीने की पत्तियां डालें और भाप लें। फायदा: यह बंद नाक खोलता है और गले को आराम देता है। नंबर 5, नमक के पानी से गरारे करें। कैसे करें? गुनगुने पानी में थोड़ा नमक मिलाकर गरारे करें। फायदा: यह गले की खराश और सूजन में राहत देता है। नंबर 6, लहसुन का सेवन करें। कैसे करें? कच्चे लहसुन की 1-2 कलियां चबाएं या इसे सूप में डालकर पिएं। फायदा: यह एंटीबैक्टीरियल गुणों से खांसी और जुकाम को ठीक करता है। नंबर 7, गर्म सूप पिएं। कैसे बनाएं? चिकन सूप, अदरक सूप या सब्जी सूप में काली मिर्च और लहसुन डालें।